सलाम आदाब दोस्तों, आप देख रहे हैं वी मीडिया और मैं हूं राशिद। बीते दिन शाहीन बाग में जहां बुलडोज़र पहुंचा था, आज वहां के क्या हालात हैं, पहले आप इस पर नज़र डालिए। और अब बात करते हैं 13 मई की, जहां बुलडोज़र चलने का शेड्यूल है। कालंदी कुंज पर इस वक्त क्या हालात हैं और अब आप इस पर नज़र डालिए। अब 13 मई को साफ होगा कि आखिर बुलडोज़र आएगा और चलेगा या नहीं, ये भी देखने वाली बात होगी। तब तक आप बने रहिए हमारे साथ और वी मीडिया को ज़रूर सब्सक्राइब करें।